राम राम जी सभी को। ये आज ही अपने पास आई है i10 गाड़ी। छोटी सी प्यारी सी क्यूट सी है भैया। और इसमें इंजन कहीं कहीं कापा टापा कौन सा इंजन के रोक गया भाई मेरे। बिल्कुल किसी भी भाई ने इस गाड़ी का कुछ भी सामान चाहिए भाई संपर्क करिए भाई परम ऑटो सेंटर कैथल पे। और भाई मेरे इसमें वाहिगुरु सतनाम वाहिगुरु सच्चे बादशाह इसका निशान है भाई। गाड़ी पे वाहिगुरु की पूरी मेरा। तो जिस भाई ने, मेरा सरदार भाई ने या अपना दूसरा भाई ने, किसी ने भी गाड़ी चाहिए हो सामान चाहिए इस गाड़ी का, गाड़ी तो घर आप दे देंगे नहीं भाई, सामान दे देंगे सारा। बाकी और भी गाड़ी खड़ी है अपना उसका भी आपने पूरा सामान मिलेगा, कड़ा मिलेगा परम ऑटो सेंटर कैथल पे। धन्यवाद भाई।